और ये देख सकते हैं जी, ये जो गाड़ी है और ये शहरों की तरफ जा रहा है। तो ये सुबह की तरफ निकलते हैं यहाँ से और 1:30 से 2:30 तक वापस आ जाते हैं। अच्छा जी, अभी सुबह का टाइम है जी और अभी आप देख सकते हैं जी गाँव का मनाज़र कुछ इस तरह से यहाँ पर दिख रहा है। और उस पहाड़ों के ऊपर आप देख सकते हैं जी काफ़ी सूरज यहाँ पर पड़ चुका है, ये देखिए जी। और यहाँ पर जो मौसम ख़ज़ा है वो चल रहा है, तो आपको देख सकते हैं जी गाँव का जो नज़ारा है वो काफ़ी खूबसूरत हमें देखने को मिल जाता है मौसम ख़ज़ा के वक्त। और अगर मैं सर्दी की आपको बात करूं तो सर्दी भी बहुत ही ज़्यादा है। और इस गांव का पूरा नाम सिनो विलेज है और ये खपुलू गंजे से तकरीबन 2 घंटे की मुसाफिर पर वाक़ है। अच्छा जी, यहाँ पर आप देख सकते हैं जी लोग अपनी छतों के ऊपर निकल चुके हैं सुबह के वक्त यहाँ पर काम करने के लिए। तो चले जी अभी चलते हैं जी नाश्ते के लिए। हम देखेंगे कि यहाँ के लोग सुबह के वक्त नाश्ता कैसे करते हैं और नाश्ते में क्या होता है वो आपको दिखाएंगे जी। तो चले जी।